हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO 12 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना ये है कि सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, इसे आपको टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना ये है कि आपको अपने फ़ोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें आपका ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने ब्लूटूथ को बंद रखना है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है। अगर आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से भी हटा के रखना है। ये मैंने आपको जो स्टेटस बार की 3 सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। इन्हें आपको बंद करके रखना है। ठीक है, इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, अब बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अब देखिए अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है, हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर फ़ोन में अपडेट आ जाता है, हमें पता भी नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेट ना होने के कारण हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ छोटी-मोटी कमियाँ आने लगती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है? अगला काम करना ये है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से किसी ब्रश या कॉटन या जैसे भी करके हल्के हाथों से साफ करना है। ज़्यादा ताकत या प्रेशर या दबाव स्पीकर में नहीं लगाना है, नहीं तो इससे जो है ना स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं और स्पीकर मोबाइल फ़ोन का बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है? इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर इस सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है? मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे, इससे आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, वहाँ पर आपको अपना फ़ोन दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी, जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है?